हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको दिखाने वाले हैं दिल्ली का चिड़ियाघर। ठीक है, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। और गाइस, मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे टिकट सिर्फ ऑनलाइन अवेलेबल है। ऑफलाइन अगर आप आते हैं तो ऑफलाइन टिकट यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, क्योंकि सारे ऑफलाइन के जो भी काउंटर हैं वो सारे क्लोज़ हैं। सिर्फ यहाँ पर आप गवर्नमेंट की वेबसाइट पर जाके ही टिकट बुक कर सकते हैं। देखिए, मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने कैसे कैसे बुक की थी। और टिकट का रेट यहाँ पे 80 रुपीज़ पर पर्सन है। और अगर आप चाइल्ड की बुक करते हैं तो 40 रुपीज़ की है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
Style. Style is the answer to everything.